अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज तुहाडे वास्ते लेके आया MF 385 ट्रैक्टर फॉर सेल। इधर वे करने ते मालक ने फोन नंबर ही देने तो डिमांड भी दसने जी। गड्डी के टायर वगैरह वेख सकते हो जी, बेहतरीन कलर वगैरह बिल्कुल साफ सुथरा, चेसी कलर जेनवन, हर चीज़ दिल जेनवन खलोता ने जी। साफ सुथरी गड्डी खलोती है, तसल्ली नाल चेक कर सकते हो। मॉडल 2018 ने कंडीशन वगैरह वेख सकते हो, टायर ताई बेहतरीन खलोता है। बाकी सीट कवर वगैरह ते उत्ते शो वगैरह दी वेख सकते हो, बेहतरीन पे ने जी। चेक कर ले जी, टायर वगैरह वेख सकते हो, टायर भी चंगे पे ने, बेहतरीन हालत है, साफ सुथरे वेख सकते हो जी। टायर शो वगैरह तो नज़र मार ले तो शो भी बेहतरीन पे ने जी। जेनवन शो किदों कोई टचिंग वगैरह का नहीं, किदों यानी कि पेंट वगैरह दोबारा कोई नहीं हो, अपने जेनवन रंग ही खलोता है, साफ सुथरा। बाकी बैटरी वगैरह तो नज़र मार ले, आप दाना तो नज़र मार सकते हो जी। पिछले टायर वेख सकते हो, 15 टायर पाने पिछले, साफ सुथरे जेनवन। रिम्बन की रंग वेख सकते हो जी, तो रिम्बन का रंग भी जेनवन पे है। तो पीछे चलने वेन हिच वगैरह लगी हुई है जी, कहीं हिच वगैरह कहीं नहीं लगी हुई। ये देख खुले कैश दे कागज ने है जी, इनकी चाबी कहीं नहीं लगी, जेनवन खलोता ने, साफ सुथरा जेनवन पंप, जेनवन इंजन, हर चीज़ दिल जेनवन साफ सुथरा ही नहीं वेख सकते हो जी। बाकी पिछले हिस्से तो वगैरह तो नज़र मार लो जी, खुले कैश के कागज, कापी वगैरह नहीं है जी, ओपन पेपर ही ने जी कैश दे। बाकी वेख सकते हो जी, दूसरे रिम टायर वगैरह तो पैंथर दे टायर ने पिछले न चढ़े, अगले पैंथर दे होने, तसल्ली नाल चेक कर सकते हो। ट्यूबां किसे ना विच लीकेज का नहीं, साफ सुथरी ट्यूबां खलोती हैं, कोई हांडा नहीं टुटा है, कोई किटू नहीं टुटा है, साफ सुथरा जेनवन जो कंपनी चो आंदा वो गड्डी खलोती है। रिम्बां की हालत वेख सकते हो, तो रिम भी जेनवन खलोते ने, तसल्ली कर सकते हो जी। तो डिमांड की गल की जाए, डिमांड पाई है जी 14 लाख रुपये मालिक करते, मौके पर थोड़े प्यार मोहब्बत लाजमी किया जासी, ताकि जो है लोकेशन की गल की जाए तो लोकेशन ज़िला खुशाब रोड ते ने, ज़िला खुशाब चौकी रोड के नाल नज़दीकी पेट्रोल पंप है, उत्थे गड्डी मौजूद ही ने जी। अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो लै सकता जी। तो मज़ीद मालूमात वास्ते मालक नाल रब्ता कर लवे, तो मालक दा रब्ता तो नंबर एंड ते दे देने, उत्थे रब्ता कर सकते हो जी। तो वेख सकते हो जी, चेसी पतरी वगैरह जेनवन पई है, साफ सुथरी, तसल्ली नाल चेक कर सकते हो। तो गेयर बक्सा वगैरह तो नज़र मार लियो। बाकी मीटर वगैरह तो मीटर ही साफ सुथरे पहने, रंग वगैरह सारा जेनवन इधर वेख सकते हो जी। बाकी तुहानू साड़ी मेहनत चंगी लगे तो वीडियो लाइक कर देता करो, साढ़े चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लियो, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके जी। नवी तो नवी गड्डियाँ लैके आंदे रहने अपने चैनल ते। बाकी ये गोडे वगैरह तुसी सारे वेख सकते हो जी, अगले फ्रंट टायर वगैरह सारे तुसी वेख लियो जी। तो आ तसल्ली नाल चेक कर सकते हो, अगले टायर तकरीबन 14-15 पॉइंट पैने, तो शो वगैरह तो नज़र मार लियो जी। हम मालक ने तो नंबर शो करा देने, उन्होंने रब्ता कर सकते हो तुसी, तसल्ली नाल चेक कर लो।